हाय फ्रेंड्स, तस्वीर ब्लॉग में आपका स्वागत है। और मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि मेरा ब्लॉग आप लोग देखते हैं। अभी थोड़े ही व्यूज आता है और मेरे नए जो सब्सक्राइबर हैं प्लीज़ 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 पूरा देखिए और कमेंट करके बताइए कि मेरा ब्लॉग अच्छा है कि नहीं। और मुझे आप सुझाव देंगे तभी तो मैं अपना बदलाव लाऊंगी अलग से। तो मैं अपना एक घरेलू नुस्खा बता रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा मुझे खांसी आ रही है मेरी लड़की को भी। और वो मेरी नानी और मेरी माँ हमेशा ये सब प्रयोग करती रहती है औषधि के रूप में, जैसे घास फूस या पेड़ पौधा जो भी औषधि है। तो मैं आपको दिखाती हूँ आज अड़ूसे के पत्ते से मैं अपना खांसी कैसे दूर करती हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अड़ूसा का पेड़। ये है अड़ूसा का पेड़ और इसी को मैं तोड़ूंगी। ये है फूल, इसमें फूल लगे हुए। मैं अभी और पास में जाती हूँ। ये है, दो तरह के पेड़ है। ये छोटा मतलब इसका पत्ता निकलता है और दूसरा है मैं जो आपको दिखाती हूँ। एक ये है, इसका लंबा पत्ते हैं, बहुत लंबे लंबे इसके पत्ते हैं। ये देखिए, इसका फूल बहुत सुंदर है। तो मैं इसका आप लोग को दवा बनाकर दिखाती हूँ। ये रामबाण दवा है, जिसको कितनों भी पुरानी खांसी आती हो, एक दो बार पीने से बहुत जल्दी लाभ होता है। तो मैं आपको खुद अपने पे प्रयोग करके दिखाती हूँ। तो पहले मैं पत्ते तोड़ लेती हूँ। इसका मुझे 1 चम्मच रस निकालना होगा, इसीलिए मैं ज़्यादा पत्ते तोड़ रही हूँ। इस समय थोड़ा वातावरण बदल गया है, इसके कारण खांसी जुकाम हो गया है। मैं आपको अड़ूसा के पत्ते से अपना खांसी दूर करूँगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ। सही है, बोल रही है, आप बना रहे हो, आप ही बोलो। 1 चम्मच एक लोग के लिए चाहिए। अदरक का रस और अड़ूसा के पत्ते का रस एक चम्मच हो जाएगा। चाहे छन्नी से छान ले दो अभी। ठीक है, बड़ी वाह, 2 चम्मच निकल गया। बलवान तो हूँ मैं, है ना? अभी बलवान हूँ मैं। अड़ूसा का पत्ते भी, उसका भी रस निकाल लेते हैं। और इसे गर्मा कर से पिएंगे। ये रात भर में खांसी खत्म हो जाएगा। दवा करते करते मैं थक गई हूँ। लास्ट यही दवा है मेरा। ला पावर गया। अब इसे मुझे गरमाना है। गरम हो गया है। हाँ, चम्मच ये गरम हो गया है। इससे पहले मैं पी लेती हूँ। यार इतनी कड़ी में दवा पी रही हूँ। मेरा खांसी भगवान से ठीक हो जाए। बहुत परेशान हूँ मैं। अब मेरी बच्ची की बारी। लाइट चली गई है। इसका बोर्ड का एग्जाम भी चल रहा है, इसलिए इसकी दवा की सख्त जरूरत है। तो लोग पिए, जल्दी जल्दी पियो, फटाफट फटाफट फटाफट। क्या हुआ? मेरा वीडियो पसंद है, प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर नेक्स्ट ब्लॉग में